तो आज मैं गया था मार्केट, मैंने लाया उधर से मिक्सर मशीन मसाला पीसने के लिए। मेरे घर में था ही नहीं तो मैं लेके आया हूँ। पापा जी वायर खोल रहे हैं इसको चेक करने के लिए। और ये रहा ये रहा ढक्कन। अभी ये देखिए नया ही जग है, अभी लाया हूँ तुरंत ही। पापा जी वायर खोल रहे हैं, अब इसको हम चला कर चेक करने वाले हैं कि अच्छा है कि नहीं, चलता है, कैसा पीसता है। तो यहाँ पर हम प्याज, ये देखिए प्याज है और इसको डालेंगे। ये रहा चावल, ये रहा आटा और दीदी बना रही मेरी आटा। और यहाँ पर पूड़ी निकाल रही हैं मम्मी जी। यहाँ पर आप लोग कढ़ाई में देख सकते हैं, ये निकाल रही हैं मम्मी जी पूड़ी। और ये रहा प्याज, अब इसको हम डाल दिए हैं जग में और इसके ऊपर से हम ढक्कन लगाते हैं। उसके बाद इधर से मेन स्विच ऑन करते हैं और चलता है। देखिए तो पापा जी हमारे पीस रहे हैं मिक्सर में, तो देख ले हैं प्याज पीस रहे हैं। अभी निकाल के देखते हैं कैसा निकलता है, कैसा पीसता है। तो ये देखिए बहुत अच्छा पीस दिया है इस मशीन ने। तो फाइनली मेरे पापा निकाल रहे हैं। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। बाय बाय।